आपने पीनट बटर तो बहुत से ब्रांड का ट्राई किया होगा, लेकिन क्या आपने कभी खुद से पीनट बटर बनाया है? बिलीव मी गाइस, घर पे पीनट बटर बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। आप एक बार ट्राई जरूर करें। इसके लिए आपको चाहिए ऑब्वियसली पीनट्स। करीब हम 300 ग्राम पीनट्स लेंगे। इसको बिना किसी तेल घी के कढ़ाई में रोस्ट कर लेंगे। देन इसको ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद इसके सारे छिलके को निकाल लेंगे। अब इन पीनट्स को डालेंगे मिक्सर ग्राइंडर में। ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा साल्ट, 1 टेबल स्पून के करीब हनी या चीनी, और ऐड करेंगे 60 ml के करीब में पानी, और अब इसको करेंगे ग्राइंड। लो तो तैयार हो गया हमारा पीनट बटर। आप इसकी कंसिस्टेंसी और थिकनेस को और भी ज़्यादा पानी मिलाकर थिन कर सकते हो, पतला कर सकते हो। इसको हम अच्छे से जार में फ्रीजर में करीब 1 महीने तक रख सकते हैं। आपको मालूम ही होगा पीनट्स आर वेरी गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन एंड फैट्स, और जिनको भी गेनिंग करना है उनके लिए पीनट बटर काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो मेक श्योर आप इस रेसिपी को ट्राई करें और घर पे ही अपने पीनट बटर बना के जरूर ट्राई करें।